नमस्कार जीएस नाईन न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे सावधान प्रवासी जीव धोक्यात टाकणाऱ्या वाहनात प्रवास टाळा वाहनांमध्ये घरगुती गॅसचा वापर सिल्लोड प्रतिनिधी सिल्लोड ते अजिंठा मार्गावर धावणाऱ्या ओमनी व इतर वाहनांमध्ये सर्रास घरगुती गॅसचा वापर केला जातो सिल्लोड ते अजिंठा महामार्गावर एकही एलपीजी पंप नाही मग या वाहनांमध्ये कुठून गॅस भरला जातो अशी चर्चा नागरिकांमध्ये होत आहे सर्वात जास्त सिल्लोड तालुक्यातील प्रत्येक खेड्यापाड्याच्या स्टॉप वर बिना परवाना ओमनी दिसून येत आहे व तसेच सिल्लोड शहर बस स्टँड भरचौकात उभ्या करून बिनधास्तपणे सीटा भरत असतात या उमणी बंद करण्याकरिता सात बारा दोन हजार बावीस मध्ये काळी पिवळी टॅक्सी चालक व मालक युनियन तर्फे उपोषण करण्यात आले होते सिल्लोड शहरातून विना परवाना प्रवाशी वाहतूक करणाऱ्या वाहनांवर कारवाई करण्यात यावी या मागणीसाठी काळी पिवळी टॅक्सी चालक मालक युनियनच्या वतीने उपविभागीय पोलीस अधिकारी कार्यालयासमोर दिनांक सात बारा दोन हजार तेवीस ला साखळी उपोषण करण्यात आले होते सिल्लोड एसटी बस स्टँड व आसपासच्या परिसरात सर्रासपणे प्रवाशी वाहतुकीचा परवाना नसलेल्या वाहनातून प्रवाशी वाहतूक केली जात आहे पोलीस प्रशासनाने तातडीने अशा वाहनांवर कारवाई करून अवैध प्रवाशी वाहतूक थांबवावी अशी मागणी काळी पिवळी टॅक्सी चालक मालक युनियनच्या वतीने केली होते याकडे प्रशासनाकडून दुर्लक्षच करण्यात येत आहे यामुळे उपविभागीय पोलीस अधिकारी कार्यालयासमोर संघटना व युनियनच्या वतीने अवैध वाहतूक थांबवण्यासाठी उपोषण करण्यात आले होते परंतु वाहतूक थांबली नाही अजून त्यांची संख्या दुप्पट वाढली मोटर परिवहन अधिकारी यांनी स्वतः लक्ष घालून सिल्लोड तालुक्यामध्ये चौकशी करावी प्रवाशांच्या जीवितास निर्माण होणारा धोका टाळावा अशी मागणी उपोषणकर्त्यांनी निवेदनातून केली होती व जनतेमध्ये पण अशी चर्चा होत आहे ये गाड़ियों के ऊपर कार्रवाई होना ये गाड़ियाँ कायम स्वरूपी का बंद होना जब तक का ये गाड़ियाँ बंद नहीं होंगे ये नहीं होंगे हमारा आंदोलन जारी रहेगा आज से शुरू हुआ ये औरंगाबाद में भी जाएंगा हर कार्यालय के ऊपर हमको चाहे अच्छा बम्बई क्यों जाना नहीं पड़े हम जाके आंदोलन करेंगे और करते रहेंगे आज उपोषण किए यहाँ पर सिलोड डी एस ऑफिस के सामने मुद्दा है बिना वास, वातु जो है तो बंद करने बाबत और गैस वगैरह पे जो गाड़ी चल रही इलीगल ये भी बंद करना चाहिए और सिलोड बस स्टैंड के सामने जो प्राइवेट गाड़ी जो परवेश परवासी बातों करती है तो इसके लिए वहाँ पर जो तो पुलिस तैनात करना चाहिए अवैध वातु जिसकी वजह से बंद होने हो जाएंगे ऐसा हमारे चार तीन चार डिमांड है इसके पहले बारह ग्यारह को निवेदन दिए थे डी साहब को और माननीय पुलिस अधीक्षक औरंगाबाद ग्रामीण इनको हमने सत्रह ग्यारह को निवेदन दिए लेकिन उसके ऊपर भी पुलिस अधीक्षक साहब ने कोई कार्रवाई की नहीं तो ऐसा क्यों हो रहा है हमारी मांगनी है कि ये परुआना परुआना बंद होना चाहिए पर हम निवेदन दे थक गए हम वहाँ ना इलाज हम डी ऑफिस के सामने हमारा आंदोलन उपोषण लेकर बैठे हुए हैं कोई दखल नहीं दी गई है माननीय अधिकारी से है कि जल्द से जल्द इसके ऊपर एक्शन लिया जाए और ये हमारा प्लान ये प्राइवेट जो गाड़ियाँ चल रही है उसके बारे में क्या कहते हैं प्राइवेट गाड़ियों को तो कायम सौ रुपये का बंद करना पड़ेगा क्योंकि ये लोगों के पास परमिट भी नहीं है हमारे लोगों के ऊपर ये लोग जो है तो दादागिरी करता ही गलोच करते हैं दादा किस्म के लोग गए बार बार पुलिस से हम विनती कर रहे हैं बार बार बोल रहे हैं पुलिस लोग कोई दखल नहीं देती है क्योंकि इन्होंने ये बंद करना चाहिए अगर इनका इस पर तो समाज मेरा बोलना अगर गलत है इन्होंने इस पर तो फ़ौरन एक्शन लेना चाहिए इन्होंने बंद करना चाहिए अगर मैं बोल रहा हूँ कि भाई तो कुछ बंद क्यों नहीं करते और मान्य एजेंटा के हमने पी साहब से मिलकर बारह तारीख के दिन जो निवेदन दिए बारह तारीख़ के दिन हमसे उनसे मुलाकात की मुलाकात में हमसे बोले हमने उनको कैर सर ये बिना परवाना प्रवासी बात की एजेंटा अजंटा माहिर करोगे ऐसा अजंता गांव माहिर घर है डेढ़ सौ तक कम से कम उमनी गाड़ी तवेरा प्रूफ और उनसे हम बार बार दो से तीन मरताब हम ये मैंने